सभी लोगों को एक बहुत ही बड़ा विशालकाय क्रोकोडाइल दिखाने जा रहा हूँ। ये क्रॉक देखिए आप कितना बड़ा है और बहुत ही ह्यूज साइज का क्रोकोडाइल आप सभी लोगों के सामने। बहुत ही लाजवाब क्रोकोडाइल, शायद मैंने अपने जीवन में इतना बड़ा क्रोकोडाइल फर्स्ट टाइम देखा है। यह देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों के सामने एक फुली साइज्ड क्रोकोडाइल। यह देखिए। So this one is considered as real beast.